कॉपर के बॉटल में पानी पीने का अपना ही बेनिफिट्स है, मज़ा नहीं बोलूँगी, बेनिफिट्स भी है। और साथ साथ में ऑब्वियसली ये आपकी हेल्थ के लिए बहुत हेल्प करता है। अगर आपको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है या आपको थायराइड की प्रॉब्लम है तो ये आपके हेल्प करता है, आपकी हेल्थ के लिए। और भी इसके बहुत सारे बेनिफिट्स है कॉपर के। तो मुझे, अगर आप मुझसे मेरा वेट लॉस का या स्किन का कोलाजन बाई करते हो अगर इंडिया में रह के, आपको ये कम्प्लीटली सेट फ्री मिल रहा है और ये सिर्फ लिमिटेड टाइम के लिए है। तो आज ही आप मुझे मैसेज कर सकते हो, कॉन्टैक्ट मिलेगा मेरी प्रोफाइल के स्मार्ट बाई के लिंक।